अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? ठीक है। आज ये जो है कैमरी 2017 मॉडल, इसका हेड खोल रहे हैं आज। ये ओवर हीट थी, एक दफ़ा हीट की है, उसके बाद ये डेली एक दो बोतल जो है छोटी, ये जो छोटी बोतल है पानी की, ये तो 1.5 लीटर है, तकरीबन लीटर पानी ये डेली का कम कर जाती थी। इसका वाटर पम्प खोल के चेक किया, रेडिएटर खोल के चेक किया, ऑल इज़ वेल एंड गुड। तो लास्ट में जो इसका डिसीजन लिया हमने, इसका हेड खोल के चेक करने का, कस्टमर को बता दिया, इसका टेंशन नहीं है, जो भी प्रॉब्लम है सॉल्व करके दें। तो अब इसका हेड खोल दिए। सिलेंसर फ्रंट पे आता है कैमरी का, ठीक है। ये पड़ा है इसका सिलेंसर, ठीक है। इसकी ये जो तीन शावर पड़ी है, ये इसका तकायात पड़ा है, अरबी में तकायात बोल रहे हैं। जो अंदर चैन पे इसके दोनों पे आते हैं जो प्लास्टिक के, राइट लेफ्ट साइड में। और इसके जो इंजन के बोल्ट हैं सारे खोल दिए, 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये 10। बाकी आहद ने इसकी हर चीज़ राइट लेफ्ट से क्लियर की हुई है, वो दिखाते हैं। ये इसकी सदर इसने फ्रंट से खोल दी थी, टाइमिंग प्लेट। तो ये बैक वाला जो मैनिफोल्ड है इंटेक है, ये मैंने खोला था। इसके 2 बोर्ड बाकी थे, शायद वो नज़र नहीं है इसको। तो बाकी इसकी जो वायरिंग है सारी ऊपर से साइड पे कर दी है, इंटेक को थोड़ा सा पुश करके पीछे कर दिए। बाकी मेक श्योर करेंगे हेड के साथ कोई बोल्ट ना लगाओ, ये हेड के साथ कोई बोल्ट नहीं है। और इसका पाइप एक फ्रंट पे आता है। इसकी जो राइट साइड की कुर्सी है वो खोल के, ये इसका वाटर पंप है, इसका हेड पहले भी बना हुआ है। तो इसके ये जो ये देखें, आपको एक चीज़ दिखाते हैं, ये इधर आता है गैसकेट ऑयल सील का। यहाँ तो ये मेल्ट हो चुका है हीट होने से। ये देखिए इसकी कंडीशन आप चेक करें फ्रेंड, ये मेल्ट हो चुका है ओवर हीट होने से, ठीक है। ये इसका दूसरा गैसकेट है, ये दोनों ऑयल के हैं फ्रेंड्स। ये आपने लाजमी चेंज करने हैं। अगर इस कंडीशन में आपको नज़र आए, आपको दिखाते हैं निकाल के, बिल्कुल ख़त्म हो गया है, ये सिलिकॉन लगा के भी नहीं चलेगा, ठीक है ना। ये देखिए, एक बड़ा आता है, एक छोटा आता है, ये दोनों है, ये मेल्ट हो चुके हैं दोनों, ये दोनों को रिप्लेस करना पड़ेगा। और एक ये नीचे पंप की साइड पे आता है, ये वाला, ठीक है। और ये अगर ठीक हुआ तो ओके, नहीं ठीक हुआ तो ये भी चेंज करेंगे इसी के साथ ही। तो उसके नीचे एक जैक लगाना पड़ता है ताकि इंजन थोड़ा सा ऊपर नीचे करना पड़े, तो इसकी टाइमिंग प्लेट ईजी से बाहर निकल है। फ्रेंड्स, ये जो आपको मैंने 2 रिंग दिखाए हैं ऑयल रिंग, ये लाजमी चेंज करने हैं। इसका हेड को भी खोल दिया, इसको हिलाते हैं थोड़ा, उसके बाद इसको उठा के आपको नीचे से सिलेंडर की पोजीशन दिखाएंगे। अब इसके बोल्ट निकाल लेंगे एक एक करके, वाशर इसकी बाहर निकालनी पड़ेगी। अज़ान हो गई है, नमाज का टाइम हो गया है। हमने पीछे से कोशिश की है, वाशर साथ है, क्योंकि बैक पे वो जगह है ना ऑयल, तो वो गिर जाएगी तो प्रॉब्लम हो जाएगी सिलेंडर के अंदर। तो 2 वाशरें बाहर हमारी आ चुकी हैं, और मैग्नेट ले लें आप, ताकि आप इसी से इजीली रिमूव कर सकें वाशरों को। 3 हो गई, 4 हो गई, 5, लास्ट वाली निकल गई है।
मशीन इसकी बाहर निकाल ली। अभी हेड उठा के आपको इसकी कंडीशन दिखाते हैं नीचे से। जी तो फ्रेंड्स ये हेड उठा लिया हमने। ये गाड़ी भी वादी वाली है, पानी वाली है, ठीक है। ये देखें इसका फ्रेंड्स, कोई बता सकता है ये एक सिलेंडर जो है 3 नंबर ये वाइट क्यों है, 3 ब्लैक क्यों? काइंडली अगर किसी फ्रेंड्स को पता हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो बाकी मैं तो मेंशन कर दूंगा, क्योंकि इसके एक पिस्टन में पानी गया हुआ है या 3 में पानी गया हुआ है। बताएं 1 में पानी गया या 3 में पानी गया, ठीक है। ये इसके हेड की कंडीशन है, यहाँ से तो कन्फर्म हो जाएगा ना कितने में पानी है, ठीक है ना। ये देखें इसमें हेड के गैसकेट इसका क्रॉस हुआ हुआ है। ये 1 और 2 पिस्टन होके हैं, ये दरमियान वाले 2 में पानी जा चुका है, ठीक है। तो अब इसको मखरत्ते पे लेके जाएंगे, टर्न करवाएंगे, उसके बाद लाके फिर आप इसकी कंडीशन चेक करवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। तो फ्रेंड्स इसका टाइमिंग कर दिया हमने, अपने निशान लगा के, उन्हीं पर ही इसको बांध दिया था। अभी ये इसका चैन होल्डर जो है इसका प्लास्टिक, उसके नए टाइट कर रहे हैं यासर भाई, ठीक है। तो सॉरी आपको दिखा नहीं सके, पहले मैंने आपको डिटेल से बता दिया था। और जो इसकी ये टेबल कवर के जैन है, फिर इसकी टोटल सीलें हैं, सब लीक थी, सभी चेंज कर दिए हैं हमने। इसकी ओरिजिनल जेन्युइन, ठीक है, ये फोर्ड कंपनी के जेन्युइन पार्ट्स मंगवाए थे इसके। टेबल कवर के जैन और सीलें सब चेंज कर दी हैं, ठीक है। तो अभी इसकी टाइमिंग की बारी है, टाइमिंग प्लेट की बारी है अभी। तो टाइमिंग प्लेट इसकी साफ़ करके रखी हुई है यासर भाई ने। टाइमिंग प्लेट कितनी है? ये इसकी टाइमिंग प्लेट है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन कर लिया हमने। इसको बस सिलिकॉन लगाएंगे। इसमें ऑयल पंप नहीं आता इसका ऑयल पंप इंजन के अंदर आता है, नीचे क्रैंकीज में, ठीक है। ये इसकी टाइमिंग प्लेट है, तो चैन की कंडीशन दिखाते हैं। देखें ये जो वाइट डॉट नज़र आ रहा है ना आपको, और इस साइड पे भी ये वाला हमने अपने निशान लगा के इसको फिट किया है, उसी निशान पे जिन निशानों पे हमने खोला था, ठीक है। और ये इसका नीचे है ऑयल पंप, ठीक है। इसका ऑयल पंप टाइमिंग पीरियड में नहीं आता, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी मेक श्योर करेंगे कि किसी साइड पर भी ऑयल नहीं हो। अगर ऑयल होगा तो सिलिकॉन प्रॉपर पकड़ नहीं करेगी इसकी। हाँ ठीक, नहीं बस ठीक है, फिट कर दे, तेल ना खोल, कुछ नहीं होता। थोड़ा तां चुक लाना इंजन, थोड़ा इंजन ऊपर कर लें। तो अभी टाइमिंग प्लेट पे सिलिकॉन लगाएंगे, तो आपको दिखाते हैं कि इतनी ज़्यादा भी नहीं लगानी, इतनी कम भी नहीं लगानी, नॉर्मल सी लगाएं ताकि उसकी लाइनों में हल्की हल्की बाहर आ जाए। बाज़ फ्रेंड्स क्या करते हैं, इतनी ज़्यादा लगा देते हैं और गाड़ी की शक्ल ही पूरी चेंज हो जाती है सिलिकॉन ज़्यादा लगाने से, वो अजीब सी लगती है, ठीक है। और इसकी साइडें सारी जो हैं एक दफ़ा पेट्रोल लगा के कपड़े साफ़ कर लें ताकि सिलिकॉन प्रॉपर पकड़ कर ले उसके ऊपर। नहीं मैनू नहीं पता, जिथे मर्जी जाए। बस यार तेन मैं अगे क्या दफा कर, गल ही ना करो अपना काम कर। हाँ रब नहीं, थोड़ी थोड़ी ला वीर, हल्की हल्की ला, इन्नी ज़्यादा तो ना ला तू। ओरिजिनल वकाले की सिलिकॉन भी, इसको टोयोटा की ओरिजिनल वकाले की लगा रहे हैं। उन्होंने 2 दिन रहने दे कम तो बगैर ही, तीसरे दिन तू आई
कोल बैठा के मेरिया 3 शर्तां जे शर्तें ने काम करना, अगर उन्हें एक दफ़ा भी तो हेर फेर की कहानी खत्म बस। हले इदा ही रहन देना, काम नहीं करन देना। तू कोल बैठा लेना वे किसी दिन बह के 3 शर्तां। पहली 8 बजे पूरे नहीं 8 बजे पूरे दुकान खोलनी, मुड़ के ना टट्टी करनी ना पेशाब करन जाना। 7:30 बजे उठे, अपना वाशरूम करे, नाश्ता करे, 8 बजे तो बाद दुकान तो नहीं हिलना। पहली शर्त है। दूसरी शर्त है मोबाइल कम टाइम जरूरत तक मोबाइल यूज़ करना, मोबाइल यूज़ नहीं करना। कोई समान पे अगे पिछे साफ कर लो बस, होर मैं इन्हू कहता ही कुछ नहीं। होर काम तो लाओ, मैं थोड़ी इन्हें कुछ कहना। ये तो फ्रेंड ने सिलिकॉन लगा दी, अंदर ही हमारी डिस्कशन चल रही है। वो छोटा भाई आज के बड़ा तंग कर रहा है हमें। तो सुबह दुकान खोलना कहते हैं 10 बजे दुकान खोलता है, दुकान के पीछे रूम लेके दिया है उसको, तो फिर भी ज़रा नखरे करता है, क्या कर सकते हैं। इसलिए उसी को थोड़ी अकल देनी है। तो वही डिस्कशन हो रही थी। सॉरी, आपने टेंशन नहीं लेनी, सुना करें बस आप, ठीक है। ये अभी सिलिकॉन लगा दी है, इसको लगाते हैं, अंदर फिट करते हैं, तो उसके बाद आपको कंप्लीट करके दिखाते हैं, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। और ये है कैमरी 2MZ टाइमिंग चेन। ये इसके फ्रंट वाले दोनों राइट में और लेफ्ट वाले दोनों लेफ्ट में, ठीक है। दोनों साइन पे निशानों पर है। नेक्स्ट जेट कैमरी की टाइमिंग चेन, बैक वाला निशान, फ्रंट वाला निशान, इसकी जो ऊपर वाली दोनों शाफट है, इसके टैपट है पहले लेफ़्ट की तरफ, दूसरे राइट की तरफ, पीछे वाले दोनों बंद होने चाहिए, ठीक है। और नीचे से आपको दिखाते हैं, ठीक है। निशान पर है, तीनों निशान ओके हैं। नीचे ये डॉट होता है, डॉट के सामने वो रेड आएगा, ठीक है। और सेकंड ये दोनों, और तकरीबन इसका काम हो चुका है। उसके बाद इसकी टाइमिंग प्लेट लगाएंगे और इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट करने के बाद फिर आपको इसकी कंडीशन बताते हैं इंशाल्लाह। क्योंकि इसका गैसकेट क्रॉस हो चुका था, हीट कर रही थी। रेडिएटर खोल के देखा, साफ निकला, ठीक है। तो अभी इसको फिटिंग करते हैं, उसके बाद इंशाल्लाह